तो ये रहा गिरिनारो का S12 माइक। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करते हैं। फ़िलहाल अब बिना माइक का आवाज़ सुन रहे होंगे, माइक से नहीं है फ़ोन से, फ़ोन का इंटरनल माइक है उससे रिकॉर्ड हो रहा है। एंड चलिए आगे पहले इसको अनबॉक्सिंग करते हैं, उसके बाद रिव्यू करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं गिरिनारो का, एंड ये रहा यहाँ पे फीचर इसका, क्या क्या फ़ीचर है बारी बारी से चलिए इसको एक्सप्लोर करते हैं, अच्छे से बात करते हैं। तो चलिए फ़िलहाल इसके फीचर के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले है नॉइज़ रिडक्शन मोड। पहला है नॉइज़ रिडक्शन मोड, दूसरा है रिवर्ब नोड लिखा हुआ है, मोड में लॉसलेस साउंड क्वालिटी, म्यूट मोड, डिजिटल डिस्प्ले फंक्शन, मतलब डिजिटल डिस्प्ले है इसमें माइक में। तो सब कुछ दिखा ही दिया हूँ। एंड यहाँ पे मिनी एंड पोर्टेबल, मतलब कैरी कर सकते हैं, ये सब यही लिखा गया हुआ है, पोर्टेबल है। तो ये रहा इसका फीचर है। तो ये रहा इसका गारंटी कार्ड, गिरिनारो का देख सकते हैं गारंटी कार्ड, इसमें 12 मंथ की गारंटी है। एंड ये देख सकते हैं ये पॉलीथीन है जो, एंड जो एक क्लिप है, कॉलर में लगाने के लिए। तो ये 2 दिया जाता है, तो 2 क्लिप है, 2 कॉलर क्लिप हैं, 2 मैग्नेटिक ही है दोनों। तो ये रहा माइक। ये देख सकते हैं माइक। बहुत दिनों से रखा हुआ था इसलिए ऐसा दिख रहा है पुराना, एंड इसको यूज़ भी किए हैं बहुत, इसलिए इस तरह से दिख रहा है। तो देख सकते हैं इसका डिजिटल डिस्प्ले। एंड ये रहा माइक, कुछ इस तरह से दिखेगा फर्स्ट बार ओपन कीजिएगा तो। ये रहा माइक, 2 माइक है इसमें, एंड बहुत ही बेड लाइट, मतलब बहुत हल्का है इसका वज़न। एंड यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन ब्लिंक कर रहा है, मतलब चालू हो गया माइक। निकालेंगे एंड ऑटोमेटिक ही खुद चालू हो जाता है, इसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है। देख सकते हैं इसमें भी ग्रीन ब्लिंक कर रहा दोनों माइक। एंड ये रहा इसको फ़ोन में लगाने के लिए, फ़ोन में सी टाइप का है। एंड माइक को फिर से इसमें इस तरह से डाल देंगे, मतलब इसी तरह चार्ज होता है, इसमें अंदर में रहता है तो खुद से चार्ज होते रहता है। तो ये रहा बात करते देख लेते इसका, मतलब चार्जर भी इसमें दिया हुआ है। तो इसमें मतलब सिर्फ डाटा केबल ही है।
अलग से इसको मतलब इसी में पैक करके रखा जाता है। इसका बॉक्स देख ही सकते हैं, इस तरह से आता है यूएसबी मतलब डाटा केबल इसका देख ही सकते हैं। रहा टाइप सी है एंड ये रहा इसका पीछे। इसको इस तरह से लगा करके इस तरह से चार्ज कर सकते हैं इसको, मतलब पावर बैंक की तरह इसको चार्ज करना पड़ता है और सेम उसी तरह कार्य करता है पावर बैंक की तरह। तो सबसे पहले इसको फ़ोन में कनेक्ट कर लेते हैं, इसको निकाल लेते हैं ये एंड इसको फ़ोन में लगाते हैं पहले। एंड इसको लगाएंगे तो इसमें ग्रीन लाइट इसमें भी जलने लगेगा फ़ोन में लगाएंगे तो फिलहाल ये फ़ोन में लग गया। तो फाइनली अब इससे माइक से आवाज़ आ रहा होगा, इसी माइक से, क्योंकि वो प्लग वहाँ पे लगा दिया हूँ। एंड ये रहा माइक यहाँ पे। तो इसमें मैग्नेटिक होता है, तो इस तरह से आप ऐसे चिपका सकते हैं। यहाँ पे हो गया फिट एंड कहीं पे भी लगा सकते हैं इसे, मतलब मैग्नेटिक है तो कहीं पे। फ़िलहाल अभी नॉर्मल मोड में है एंड अभी नॉइज़ नहीं आ रहा होगा। एंड अभी जो नहीं सुनाई दे रहा था म्यूट था, मतलब म्यूट का भी ऑप्शन है इसमें। यहाँ पे नॉर्मल वॉइस, यहाँ पे इको यहाँ पे है, बीच में है बहुत नॉइज़ क्लियर का ऑप्शन, तभी नॉर्मल से आप लोग सुन रहे हैं। एंड अभी नॉइज़ क्लियर हो गया तो नॉइज़ आप लोगों को सुनाई नहीं दे रहा होगा। एंड इसमें अभी इको आ रहा होगा, इसमें आप लोगों को सुनाई दे रहा होगा, अभी तो मुझे पता नहीं। अभी म्यूट था, कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। तो इस तरह से है, क्लिप देख सकते हैं यहाँ पे चिपकाने के लिए, ये चिपक गया यहाँ पे। इस तरह से कर सकते हैं, चिपका सकते हैं, या मतलब दोनों माइक में है, दिखाते हैं। ये रहा, ये भी कनेक्ट हो गया, दोनों माइक कनेक्ट हो गया। तो इसमें इको आ रहा होगा एंड इसमें नहीं आ रहा होगा। तो दोनों ये रहा माइक। अब दोनों से किस तरह से आवाज़ सुनाई दे रहा है मुझे पता नहीं, क्योंकि अभी ट्राई किया नहीं है। तो ये रहा दोनों माइक, यहाँ पे एक यहाँ एक यहाँ। तो ये खैर क्लिप पे मैग्नेटिक ही है दोनों, ये भी है मैग्नेटिक, मतलब दो दिया गया है दोनों में, एक तो चिपकाने वाला और एक है इस तरह से क्लिप है लगाने वाला। तो चलिए इसको भी ट्राई करते हैं, देखते हैं। एंड वॉइस तो खैर आप लोगों को पता चल ही रहा होगा। ये रहा, यहाँ पे इसको लगा लिए इस तरह से, इसको यहाँ पे लगा लिए एंड इसको लगाना चाहेंगे तो कहीं पे भी लगा सकते हैं। यहाँ पे लग गया, तो जैसा मर्जी वैसा लगा सकते हैं, अपने हाथ में है ये कहाँ पे क्या कर रहे हैं। फिलहाल अभी ये म्यूट हो गया एक, एंड इससे आवाज़ आ रहा होगा आप लोगों को अभी। तो फिर अभी नॉर्मल मोड में आ गया है। तो इसको भी चिपका लेते हैं, ये रहा यहाँ पे। तो दो माइक ये रहा। तो इसका लिंक आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड वॉइस भी तो सुन ही लिए कैसा है सभी का ये वॉइस।
इस तरह से है। तो माइक तो खैर पहले दिखा ही दिया हूँ, ग्रीन आरो का वायरलेस माइक्रोफोन एंड सब कुछ जो भी था ये सब दिखा ही दिए इतना में। एंड वॉइस कंपेयर आप लोग खुद कर ही सकते हैं। फिलहाल अभी एक को मैं बंद कर देता हूँ। तो ये हो गया बंद। फिलहाल अभी एक से हो रहा रिकॉर्ड। एंड इसके बारे में भी और बताता हूँ। इसका जो ये है चार्जिंग केज मतलब पावर बैंक की तरह कार्य करता है। इसको बोल सकते हैं पावर बैंक, क्योंकि इसको चार्ज कर लीजिएगा तो बहुत अच्छे से रिकॉर्ड कर पाइएगा। एक बार चार्ज कर लीजिएगा तो आप लोगों को लगभग कंटिन्यू और रिकॉर्ड कीजिएगा तो 1 सप्ताह तक चल जाएगा आराम से। मैं ऐसे ही नहीं बता रहा हूँ, इसका सब टेस्ट करके बता रहा हूँ। एवरीथिंग जो भी है इसका मैं पूरा टेस्ट करके बता रहा हूँ। ऐसा नहीं कि मैं लिया और बना दिया वीडियो, ऐसा नहीं है। तो देख ही सकते हैं, ये रहा केज पूरा एंड ये दोनों माइक। एंड बात होती है फिर से इसको रखने की। तो इसको केज में रख देंगे इस तरह से रखेंगे तो फिर चार्ज भी होने लगेगा। देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा ये ब्लिंक कर रहा है मतलब केज है, चार्ज है केज। एंड माइक भी चार्ज होने लगा। तो वॉइस भी आप लोगों को पता चल ही गया है कैसा है। तो आप लोग कंपेयर खुद से ही कर सकते हैं। ये भी नॉर्मल मोड में ही आवाज़ सुन रहे थे। तो ये रहा पूरा टोटल जो भी कंपेयर था इसका। तो माइक का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड इसका प्राइस मतलब जो इसका कीमत है वो है 2000 आप लोगों को पड़ जाएंगे टोटल। एंड माइक बहुत अच्छा है, मैं खुद इसी से ब्लॉगिंग करता हूँ, इसीलिए मुझे बहुत दिन हो गया। एंड आप लोग चाहे कमेंट कीजिएगा तो मैं ट्राइपॉड जो लिया हूँ सस्ता वाला, इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। एंड एक और सस्ता माइक है उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। तो आप लोग कमेंट करते हैं तो बना दूंगा मैं, नहीं तो कल मैं बना ही दूंगा। जो सस्ता वाला माइक है उसका वीडियो इस पे आ ही जाएगा। तो ये रहा ग्रीन आरो का था माइक, दिखाई दिया। एंड लेना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा, जाकर के आप लोग वहाँ से परचेज कर सकते हैं। एंड वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड ये जेन्युइन रिव्यू है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।